बीपी ऑपरेटर्स है, डिजिटल बीपी ऑपरेटर्स। यहाँ से कप को प्लग इन करते हैं, इसमें प्रॉब्लम क्या है। एयर लीकेज है, ये वही है कि अब जितनी देर इसका एयर पंप काम कर रहा है ये फिर ज़ीरो से स्टार्ट करेगा, क्योंकि इसका जो साइकिल होता है वो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इसने मेजरमेंट नहीं दी। इसके 4 लॉक होंगे, तो कोशिश करें लॉक से इसको खोलने आसानी से खुले। इसका रिमूव कर दिया कवर, स्क्रीन को निकाल के थोड़ा सा ख्याल से रखें, क्योंकि स्टिक होती है। कीबोर्ड पैनल है, मेन कंट्रोल बोर्ड है, ये स्टिक स्क्रीन के डिस्प्ले के लिए है। एयर पंप जो एयर जनरेट करता है, ये इसका आउटलेट है जहाँ पे कफ अटैच करते हैं। ये इसकी आउटलेट रिले है प्रेशर को रिलीज़ करने के लिए। तो सबसे पहला पॉइंट हम जहाँ पे कफ कनेक्ट होती है इसी पॉइंट को देखेंगे। अगर आप देख सकते हैं तो ये क्रैक है, तो हम इसकी फिटिंग करेंगे। इसका फास्ट क्या होता है, ये लॉक निकालना इंसर्ट कर दें, इसका बैक कनेक्शन लगा दें, इसका सेंसर का कनेक्शन देखें करने के लिए। क्रॉस कर गया, इट मीन्स एयर की लीकेज अब नहीं है। 123 और 80